君が見たいものは何でも見せてあげるよ。知らないことがあるならば教えてあげる。君が自力でたどり着きたいときは邪魔しないけれど、君がどんな学者になるのか私はとても楽しみにしているんだよ。どうしてそんなに目をかけてくださるのですか？私の人生でできそうな良いことがこれくらいだからかな。先生。やあリーシェ。お下がりください。この者は18時に城下で強行を引き起こすと予告した不審者です。彼らの言う通りだよ。そうすれば火薬のことがアルノルト殿下の耳に入ると。そうだね。それは無関係な人々を巻き込む行為です。うん、分かっているよ先生。だってお披露目はこれくらいしないと。生み出してしまったものに対して私は責任を取らなくてはならない。たとえそれが誰かを不幸にするものだとしてもね。私の存在も同じなんだ。ごめんね、リーシェ。私のような人間の言葉など真に受けるものじゃないよ。君を教え子にしたのも私の気まぐれに過ぎない。姉上。私は以前先生に尋ねてしまった。毒薬には本当に誰かを幸せにすることはできないのですか？うん。けれども尋ねるのではなく、先生にとって私は束の間の教え子かもしれません。ですが私は断言します。毒薬にだって誰かを幸せにすることはできると。かつて私の錬金術の先生がおっしゃっていました。不確定要素の存在を考慮できなければ実験は失敗すると。あなたがいくら天才的な錬金術師であろうとも想定通りの結果に収まるはずもないのです。なぜなら私という不確定要素を理解できたはずがないから。何を？あれは？先生の生み出すものは毒だけではありません。たとえあなたには人を不幸にするものにしか思えないとしても、使い方を変えれば様々な意義が生まれる。色のついた炎、火薬が空で馳せた。一体何が？私は以前金属の種類を簡単に判別する方法を探していました。そんな時ある方に美しいオーロラを見せていただき思い出したんです。金属を火にかけると美しい光を放つこと。そうだね、金属を燃やすと炎はそれぞれに色が変わる。ええ、ですがそれだけではなかったのです。見方を変えれば炎に色をつける方法も手にしたことになる。暗闇に浮かぶ小さな光を戦火の松明と見るか、蛍の光だと受け取るか、それぞれの物質や事象が持つ意味は一つではありません。火薬もミシェル先生も誰かを不幸にするためだけの存在なんてあるはずがないのです。それを私に分からせるために君はこんな仕掛けを。どうしてそこまで？私があなたの教え子だからです。他者の研究を否定したいなら反証するための結果を示さなくては。
君が錬金術師ならばね。実証しなければ先生の考えは変えられない。だから私は全身全霊をかけて解き続けます。どうかその目でご覧ください。あなたが生み出したものがあなたの知らない価値を発揮するその様を。炎色反応のことも火薬の作用も理解していたのに、こんな使い道があるなんて。君はすごいね、リシェ。いいえ、すごいのは先生です。他にもきっとあなたが毒にしかならないと思っていらっしゃるものに素晴らしい使い道があるはずですよ。だってあなたは世界で一番の天才錬金術師なのですから。そうだったのか。私はあんな美しいものの源を作り出すことができていたのか。無事に全部上がったわね。ありがとうございました。ほんと大変だったよ。これを皆さんにお渡しいただけますか。これは何？火薬の数と仕掛ける場所は3度目の人生で実験計画書を見たおかげでこの広い都でも絞り込むことができた。あとは先生の行動範囲からその条件に合う場所を探し出せばいいだけ。そしてこの件に関わった全ての方々が完璧に仕事をしてくれたおかげね。殿下の進化の方々は本当に優秀ですね。ふふん。ローバイン閣下、ご命令の通りに。ご苦労、ミシェル・エヴァン。こたびの件説明してもらおう。待ちなよローバイン。そいつの身柄は僕が預かる。お受けできません。何？この者は皇帝陛下の治めるこの地で事件を起こすと宣言したものです。たとえテオドール殿下のご命令とはいえお引き渡しするわけには参りません。何の騒ぎだ、ローバイン。アルノルト殿下、不届きな発言をした者がいるとの報告が。先ほど空に上がった巨大な炎と関係があると考え、捕らえて尋問しようとしていた次第です。なるほどな。アルノルト殿下、先ほどのリーシェ、必要ない。先の事象はその学者がコヨルの新技術を披露しただけに過ぎない。コヨルの学者殿が何故我が国で新技術の披露を。我が国は今後コヨルと技術提携を始める。コヨルに軍事指南をする代わりに、こちらは精密加工の技術と学術の知識を借りる。先ほど上がった火の花はコヨルが我が国に未知の技術をもたらすことの証明となる。理解したか。下がる。ローバイン閣下、これまで身分を偽っていたことをお詫び申し上げます。ミシェル、名役の手助けをしてくれたのは嬉しいが、とても驚いた。ガイル、研究の成果を披露するにしてももう少しご迷惑をおかけしない方法があったろう。違うよ、私は本当なら命を。ミシェル先生、今はおとなしく怒られていてください。ごめんねガイル、ごめんねリーシェ。
ミシェル？もうしないよ。私の説は大きな間違いだった。ちゃんと分かったから。二度としないって約束する。ではそのように手配いたします。言っておくが、恩情をかけたわけではないぞ。奴がろくでもないことを企んでいたのは明白だ。だが公に罪人扱いをすれば父味方の耳に入る。だからお前の策を利用した。はい、ありがとうございます。先生については詳細をお話しさせていただいた上でご判断いただければと。首相だな。秘密裏に殺して捨てたところでお前に文句を言わせる気はないが。アルノルト殿下。うん、なんだ。実はですね、懐中時計を発明したのもミシェル先生なのです。コヨルトの合同研究にあたってミシェル先生の知識は必須ではないでしょうか。いかがします？お前、どう考えても最初から俺を口説き落とす自信があっただろう。まさか。自信があったのは殿下であれば先生に興味を持ってくださるはずというところまでですよ。城下の人々もあの花火を見たはずです。あれがコヨルのものだと知れば世論も名役を後押しするかと。そうだろうな。はい。あれは花火というのか。ええ、そう名前を付けました。私はあの花火を殿下に見ていただきたかったのです。花火に使われている火薬は危険な性質を帯びたものです。ですが使い方によっては誰も見たことがない美しい景色をも生み出せます。あなたがそのことを知ればきっとたくさんの可能性を切り開いてくださる、そんな風に思ったのです。今はまだ自分の力の全てが戦争のためのものだとお考えかもしれないけれど、いつかきっと。こちらは帰りの船旅を快適に過ごしていただくためのお薬です。お味は相変わらずまずいのですが。船酔いの辛さに比べれば大したものではありません。リーシェ殿、本当にありがとうございました。あなたのお力添えがあったからこそアルノルト殿は我が国と盟約を結んでくださった。いいえ、コヨルの確かな技術力と学術への研究支援、全てはカイル王子が力を尽くしてこられた結果です。君の旦那様は寛容すぎると思うんだ。いいえ先生、王族同士が関わる事業で常に最善の結果を出し続けろというのですよ。常人には背負いきれない相当な罰だと思います。そうだね。世界にとって素晴らしいものを生み出すなんて、そんな研究をしたことはなかったけど、頑張るよ。君に謝っておきたくて。お妃様なんて向いてないって間違ったことを言ってしまったね。君は十分向いている。でも惜しいなと思うのも本当。後悔はしない？アルノルト・ハインの花嫁になる人生を。今の私が知りたいのは、私の旦那様になるお方のことなのです。どんな研究結果やどんな原理よりも。君とはしばしのお別れだ。またね、私の教え子。はい。ミシェル先生が戸惑っていらっしゃいましたよ。アルノルト殿下が寛容だと。未遂に終わったことを騒ぎ立てるよりも有用に利用した方がマシというだけだ。ありがとうございます。それと、もう一つご報告が。うん。できたのか。はい。
完成品は殿下と一緒に見たくて、まだ開けていないのです。きっと素敵な。リーシャ。その指輪をつけてみせる必要はない。必要がないとは。言ったはずだ。俺がお前に要求するのは、指輪を送らせろという一点のみだと。俺に、そこまでのことを望む権利はない。俺に送られたからといって、意に沿わないものを身につけなくとも構わない。お前はお前自身が気に入ったものだけを、誰の目も気にすることなく、自由に選べ。嫌です。何？サイズを測るとき、私は左手の薬指を選びましたよね。ああ。私の国では結婚の際、夫から妻の薬指に指輪が贈られるのです。私にだって、そういう儀式への憧れはあります。婚姻の儀でこの指輪をつけたいですし、ドレスも指輪に合わせて選びます。必要ないとおっしゃいましたが、今後もあらゆる場面で使わせていただきますので。リーシャ。むしろ、すぐにでも指にはめたいのを我慢してたんですから。だから、アルノルト殿下が私の指にはめてください。今は手袋をつけていない。なくても、大丈夫です。どうしても、今すぐがいいんです。だから、お願い、殿下。触れてもいいか。はい。ほら、息を止めるな。止めてないです。呼吸の仕方を忘れているだけで。呼吸の仕方を思い出せたか。どうにか。リーシャ、できたぞ。おかげで一つは増えたぞ。それは一体。さあな、お前がわからないうちは教えないでおくとしよう。ずるい。常人があなたの謎かけに勝てると思いですか。常人は得体の知れない薬品を突入先の空で爆発させたりはしない。
別にそれほど難しい謎かけではないと思う。今はほんの些細な変化でも積み重ねることで少しずつ未来を変えていけるはず。アルノルト殿下と一緒に美しい世界を見られるように、それがこの人生でできた私の。अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय YouTube चैनल। आज की इस वीडियो के अंदर आपके साथ एक बहुत ही कमाल की नियो TRX माइनिंग वेबसाइट शेयर करने वाला हूं, जिसके जरिए आप बहुत अच्छी अर्निंग कर सकते हैं अगर आप घर बैठे पैसे कमाना चाहते हैं। तो गाइस आज की इस वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है। आज की इस वीडियो के अंदर आपके साथ एक बहुत ही जबरदस्त अर्निंग प्लेटफॉर्म शेयर करने वाला हूं, जिससे आप घर बैठे पैसे कमा सकते हैं। तो वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है, मुकम्मल आपको डिटेल के साथ बताऊंगा कैसे आपने अकाउंट बनाना है, कैसे आपने विड्रॉ करना है और इन्वेस्ट आपने किस तरह करना है, यानी रिचार्ज आप किस तरह करेंगे, वो इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को उसके साथ बने रहिएगा। तो चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस इस वेबसाइट का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। जैसे आप लिंक पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपने सबसे पहले आपने अपना ईमेल लिखना है, नीचे आपने लॉगिन पासवर्ड लिखना है, उसके नीचे आपने सिक्योरिटी पासवर्ड लिखना है, रेफरल कोड ऑटोमेटिकली आ जाएगा। ये तमाम चीज़ें फिल करने के बाद आपने साइन अप के ऊपर क्लिक करना है, तो आपका अकाउंट यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। तो गाइज अकाउंट साइन अप करने के बाद आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है, अकाउंट बनाने पर आपको 5000 TRX का साइन अप बोनस मिलेगा, और अगर आप टोटल इन्वेस्टमेंट 5 TRX से लेकर इतने TRX करेंगे तो आपको डेली अर्निंग 5% होगा, डेली विड्रावल 2.8% आप ले सकते हैं। टोटल इन्वेस्टमेंट अगर आप इतने TRX से लेकर इतने करेंगे तो डेली अर्निंग आपको 6% होगा, 3.2% आप विड्रा डेली ले सकते हैं, ठीक है। नीचे तमाम बताई गई, इतने TRX से लेकर इतने TRX अगर आप डिपॉजिट करते हैं तो डेली अर्निंग आपको 7% होगा, 3.6% डेली विड्रा ले सकते हैं। अगर आप इतनी इन्वेस्ट करते हैं तो आपको 8% विड्रा डेली अर्निंग होगा और 4% आप इसका विड्रा कर सकते हैं। और अगर आप इतने इन्वेस्टमेंट करेंगे इतने TRX तो डेली अर्निंग आपको 10% होगा, 5% आप डेली विड्रा ले सकते हैं। नीचे तमाम चीज़ें बताएंगे। ये सोशल मीडिया YouTube, टेलीग्राम, फेसबुक, ट्विटर पर आप शेयर करके दोस्तों को इन्वाइट करके अर्निंग कर सकते हैं। लेवल ए लेवल यहाँ पर 10% है, बी लेवल 7% है, सी लेवल 3% अर्निंग होगा, ठीक है। नीचे तमाम चीज़ें बताई गई हैं, ठीक है। इनके यहाँ पर ऑफिशियल IG कस्टमर है, ठीक है, ऑफिशियल व्हाट्सएप कस्टमर आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आपको टेलीग्राम वगैरह इनसे आप रब्ता कर सकते हैं, इंस्टाग्राम से भी आप इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। नीचे तमाम चीज़ें बताई गई हैं, ठीक है, तो आप इसको लाजमी रीड कर लें, ठीक है। नीचे यहाँ पर आपको टेलीग्राम का भी इनका मिल जाएगा, ठीक है। अकाउंट बनाने के बाद आपको 5000 TRX का साइन अप बोनस मिलेगा। बहुत ही कमाल की साइट है, ठीक है, ज़बरदस्त हाई प्रॉफिट आपको मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर प्रमोशन अकाउंट आपका बैलेंस यहाँ पे ऐड होगा, वैलेट अकाउंट का बैलेंस यहाँ पे शो होगा। नीचे आपको इनके प्लेटफॉर्म डेटा डिस्प्ले शो हो जाएगा, लाइव मेंबरशिप कितने और प्रॉफिट कितने हो चुका है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर शो करेंगे। नीचे इनके ग्लोबल पार्टनर्स हैं, ये भी आप चेकआउट कर सकते हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको बताता हूँ आप लोगों ने यहाँ पर किस तरह रिचार्ज करना है, यानी डिपॉजिट आपने किस तरह करना है। तो डिपॉजिट करने के लिए सिंपल यहाँ से आपने डिपॉजिट पर क्लिक करना है, उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह से आएगा। यहाँ से आपने इनका TRX का एड्रेस कॉपी कर लेना, कॉपी एड्रेस पे क्लिक करके आपने कॉपी करना है। उसके बाद आपने अपने वैलेट के अंदर चले जाना, बायनान्स या ट्रस्ट वैलेट को आपने ओपन कर लेना है, ठीक है। तो गाइज वैलेट ओपन करने के बाद आपने यहाँ से ट्रोन पे क्लिक करना है। जैसे आप ट्रोन पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आएगा। आप लोगों ने यहाँ से सेंड के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे फर्स्ट के अंदर आपने पेस्ट करके एड्रेस इनका पेस्ट करना है। नीचे आपने अमाउंट लिखनी है, कितने TRX आप डिपॉजिट करना चाहते हैं। उसके बाद आपने कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। फ्रेंड जैसे आप कंटिन्यू करेंगे उसके बाद आपके सामने इस तरह से आएगा, आपने यहाँ से कन्फर्म कर देना है। कन्फर्म करने के पासकोड आपने लिखना है ट्रस्ट वैलेट का, तो ये थोड़ा सा लोडिंग लेगा और ये इनको सेंड हो जाएंगे, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये सेंडिंग हो रही है, स्टेटस हमारा पेंडिंग शो कर रहा है, तो थोड़ा सा आपने वेट करना है और ये सेंड हो जाएंगे, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर स्टेटस हमारा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है, कंप्लीटेड हो चुका है। जैसे आप लोग सेंड कर लेंगे उसके बाद आपने यहाँ से रिचार्ज कंप्लीटेड के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे सबमिट सक्सेसफुल हो चुका है और यहाँ पर आपने थोड़ा सा वेट करना है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे 10 TRX यहाँ पर ऐड हो चुके हैं। ऊपर आप देख सकते हैं यानी कि हमें मेल भी आ चुका है सक्सेसफुल यहाँ पर रिचार्ज का, ठीक है। तो इस तरह आप देख सकते हैं कि यहाँ पर 5010 TRX हमारा टोटल बैलेंस हो चुका है और TRX डिपॉजिट क्वांटिटी 10 TRX यहाँ पर हमारे ऐड हो चुके हैं। तो गाइस इस तरीके से यहाँ पर आप रिचार्ज कर सकते हैं।
इसके अलावा आप ट्रेड पे क्लिक करेंगे, ट्रेडिंग पे, ठीक है, तो यहाँ पर आपको शो हो जाएगा क्लाउड माइनिंग इज़ वर्किंग, आपकी क्लाउड माइनिंग काम कर रही है, ठीक है। जैसे आप इन रिचार्ज कर लेंगे उसके बाद यह खुद बखुद शुरू हो जाएगी और आपको 5% मिलेगा एवरी डे, ठीक है। जितना भी आपने इन्वेस्ट किया होगा, जितने TRX आपने यहाँ पर डिपॉजिट किए होंगे, उतने उसके हिसाब से आपको 5% डेली मिलेगा। ट्रेडिंग प्रॉफिट 24 आवर सेटलमेंट है, ठीक है। आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपको इनके यहाँ पर प्रोडक्ट लिस्ट वगैरह, सॉरी यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर VIP आपको 1 मिलेगा, डिपॉजिट क्वांटिटी इतनी है, TRX से लेकर इतने है, ठीक है। इनकम 5% है, डेली विड्रा 2.80% है, VIP 2 इतने TRS से लेकर इतने TRS करेंगे 6% होगा, 3.20% अर्निंग होगा, डेली विड्रा होगा और इनकम आपको 6% होगा। VIP 3 है, VIP 4 है और 8% है, ये 4% आपको डेली विड्रा मिलेगा। SVIP है, इतने TRS से लेकर इतने TRX अगर आप डिपॉजिट करते हैं तो गाइज आपको 10% इनकम होगा और 5% आप डेली विड्रा ले सकते हैं। रिबेट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको इनवाइट रिबेट, डिपॉजिट और ट्रेडिंग रिबेट वगैरह शो हो जाएंगे। करंट लेवल VIP 1 है और TRX डिपॉजिट क्वांटिटी हमारी 10 TRX है, ठीक है। और VIP 1 लेवल 1 30 TRX है, लेवल 2 20 है, लेवल 3 10 TRX है लेवल, और यहाँ पर डिपॉजिट रिबेट आपको मिल जाएगा। VIP 1 के अंदर लेवल 1 आपको 10% मिलेगा, ठीक है। लेवल 2 7% है, लेवल 3 3% है और यहाँ पर ट्रेडिंग रिबेट लेवल 1 10%, लेवल 2 5%, लेवल 3 3%, ये तमाम चीज़ें आपको शो हो जाएगी। यहाँ पर VIP 2 VIP 3 और VIP 4 SVIP तक आपको शो हो जाएंगे। SVIP लेवल 1 30 TRX है और ये सारी चीज़ें आपको वगैरह शो हो जाएंगी, तो ये सारे आप देख सकते हैं, ठीक है। आप लोगों ने इसको चेकआउट कर लेना है, ठीक है। अब इसके अलावा दोस्तों अगर आप शेयर के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको इनविटेशन लिंक मिल जाता है, आपने कॉपी लिंक पे क्लिक करके अपना लिंक कॉपी करना है, फ्रेंड के साथ शेयर करना है, दोस्तों को आप इनवाइट्स करके बहुत ज़्यादा अर्निंग कर सकते हैं। जितने फ्रेंड्स को आप इन्वाइट करेंगे उतना आप अर्निंग कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप आएंगे, ठीक है, टीम पर क्लिक करके आप अपनी टीम भी देख सकते हैं। जैसे आप फ्रेंड को इन्वाइट करते हैं लेवल 1 लेवल 2 3 के हिसाब से आपको यहाँ पर अर्निंग होती है, ठीक है। अगर आप लोग इनकी ऐप को डाउनलोड करना चाहते हैं, ऐप के ऊपर आप क्लिक करके इनकी ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप इनसे कनेक्ट करना चाहते हैं तो ऊपर आप क्लिक करके आप इनसे टेलीग्राम इंस्टाग्राम वगैरह से कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर माइन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप फाइनेंस रिकॉर्ड और यहाँ पर ट्रांसफर टू बेसिक कर सकते हैं, शेयर मैंने आपको बता दिया, नोटिफिकेशन शो हो जाएंगे और अपना पासवर्ड वगैरह चेंज कर सकते हैं। सेट गूगल ऑथेंटिकेटर ये भी आप सेट कर सकते हैं, ठीक है, ये आपने लाजमी सेट कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों आप शेयर यहाँ पर क्लिक करें होम के ऊपर तो आपके सामने इस तरह से आएगा, तो यहाँ पर आपको बताता हूँ आपने विड्रा किस तरह करना है। तो विड्रा करने के लिए सिंपल यहाँ से आपने विड्रावल पे क्लिक करना है। जैसे आप विड्रावल पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ से आपने चूज़ करना है बेसिक अकाउंट है या प्रमोशन अकाउंट है, तो यहाँ पर सिंपल बेसिक अकाउंट पे मैं क्लिक करता हूँ। उसके बाद आपने अमाउंट लिखनी है, नीचे आपको डेली विड्रा लिमिट शो हो जाएगी, ठीक है, उसी के हिसाब से आपने अमाउंट लिखनी है, नीचे आपने अपना एड्रेस लिखना है, उसके नीचे आपने सिक्योरिटी पासवर्ड लिखना है। तो गाइस सारी चीज़ें लिखने के बाद कन्फर्म के ऊपर आप सिंपल क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपके सामने इस तरह से आएगा प्लीज़ यूज़ टेलीग्राम टू ऐड, ठीक है। सबसे पहले आपने इनको टेलीग्राम पे ऐड कर लेना, टू सेंड योर इनविटेशन कोड, आपने ये आपको इनविटेशन कोड शो हो जाएगा, ये कोड आपने उनको सेंड करना, आफ्टर पासिंग यू कैन सबमिट द विड्रावल, ठीक है। जब ये आपका पास हो जाएगा तो आप यहाँ पर सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। तो आपने क्या करना है, कॉपी कोड पर सबसे पहले क्लिक करें, उसके बाद आपने ओपन लिंक पर क्लिक करना है। तो आपने यहाँ से ओपन लिंक पे क्लिक करना है और यहाँ पर आप लोगों ने उनको बता देना है, ठीक है, टेलीग्राम ओपन करके आपने उनको बता देना है, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पर स्क्रीनशॉट भेजा, नीचे आपने कोड सेंड कर देना, तो आपका यहाँ पर ये कह रहे हैं कि आपका अकाउंट वेरीफाइड हो चुका है। इस तरह आप लोगों ने अकाउंट को वेरीफाई करवा देना है इनसे, उसके बाद आपने यहाँ पर क्लिक करना है दोबारा, तो दोबारा आपने यहाँ से कन्फर्म कर देना है, तो ये थोड़ा सा लोडिंग लेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं सबमिट सक्सेसफुल हो चुका है, ठीक है, यानी कि अकाउंट वेरीफाई करवाने के बाद आपने इनको यहाँ पर यानी मैसेज करना है, अकाउंट आपका वेरीफाई हो जाएगा, उसके बाद आपका विड्रा लग जाएगा, इंस्टेंट आपको विड्रा आपके अकाउंट के अंदर मिल जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं 0.28 TRX हमें रिसीव्ड हो चुके हैं ट्रस्ट वैलेट के अंदर। लाइव विड्रा आपको प्रूफ दिखा दिया, काफ़ी कमाल की साइट है, ऊपर आप देखें विड्रा वसूल हो चुका है, तो इस तरह आप इसमें वर्क कर सकते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अल्लाह हाफिज़।